हाई दोस्तो मैं है रूबी और रूबी के रसुई में आपका स्वागत है आज बनने जा रहा है बैगन दो प्याज आए एक खाने बहुत टेस्टी लगता है चली वीडियो शुरू करते हैं कैसे बनाते हैं सबसे पहले हमने बैगन को दो हिस्सों में काट लिया था और प्या इसमें हम थोड़ा सा नमक मिलाएंगे स्वाद अनुसार इसमें आदी चम्मच हल्दी पारों डाल देंगी और आदी चम्मच एक पुटिवी लाल मिर्च भी डाल देंगे सभी को इच्छी से मेक्सिकल लेंगे हम देखिए हमने मसाला अच्छे से इसमें लगा दिया है अब इस गया सौन कर दिया है हमने इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है और तेल हमारे लगबक करम हो चुका है अब हमने इसको अच्छे से इसमें मसाला सेट कर दिया अब इसमें इसको फ्राइब करेंगे इस तरह फ्राई करेंगे इस तरह इसको इसमें हम डाल देंगे इसको जब तक से लिए देते एक तरफ से पलड देंगे इसको हम निकाल लेंगे अब उसी तेल में हम इस मैथी दान डाल देंगे और थोड़ी से एक पेंच हींग डाल देंगे और इसमें हम हरी मेच कार्टी खियान दोटो वह भी इसमें डाल देंगे आध्यक्त से और देंगे इसमें डाल देंगे त्याइंगे अच्छी बुन चुकी आवश्में हमने एक टमाटर लिया था वह नियूद्स में डाल देगे अधर लेश्वं का पेष्टेज में डाल देगे अधर चह देनें चीकर बशिखा passiveई samen संद्रीख में आपए अधर चूदायां आज्थीनि डाल देगे यह कोई यह दंग आ दो unc और स्वाद अमिकार हमने नमक बेस्टी में एट कर देंगे अब इसे मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भूल देंगे फ्राइप में देंगे अब इसे में हम अपने बैगं जो फ्राइप किये था ना बोड़ी सिमें सब डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे सभी बैगं दो प्याज़ जो हम फ्राइप किये थे वह इसी वे मिक्स कर लेंगे फ्रेंड इस अब भी खाने बहुत टेश्टी लगती है सच में आप लोग भी इसको बनाईएगा फिर बताईएगा कमेट में कैसी बनी आती सकती है जटपड बन जाती है इसमें देवी नहीं लगती बहुत जली बनके तैयार हो जाती है इसको भी खिलाएएगे ना आप तो आपकी तारीफ करेंगे वो देखो इसको प्राई करेंगे और एक सा जैसे करेंगे हमारी सब्जी बनके तैयार हो चुकिए चलो इसको निकाल लेते है बैगन दोप्याजा की सब्जी बनकर रेडी है यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें बाई दोस्तों मिलते हैं अगरे वीडियो में करें आई करें चर्ण को वीडियो पसंद आई वीडियो इसकाहारी है अगरे देयते हैं सव authorization कि बनकर भ्रे करें सवसे हम लेदियो उनकर एबीडियो आई बनकर ल는करें सार संवक मिलते हैं चरिएब कि फ zijने आई워서 मूजस्टारी में आई पीड़क साहर। झाल झाल